स्लॉथ के बारे में 100 शब्दों में खास जानकारी दी गई है। स्लॉथ जंगल के सबसे धीमे निवासी। स्लॉथ मध्य और दक्षिण अमेरिका के वर्षावनों रेन फॉरेस्ट्स में पाए जाने वाले धीमी गति के स्तनधारी हैं। ये अपना अधिकांश जीवन पेड़ों से उल्टे लटक कर बिताते हैं। इनकी सुस्त चाल इनकी सबसे बड़ी खासियत और उत्तरजीविता की रणनीति है, जो इन्हें शिकारियों से बचाती है। इनके बालों फर में शैवाल एल्गी उगते हैं, जो इन्हें हरियाली में छिपने कैमोफ्लेज में मदद करते हैं और एक छोटे पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं। इनका पाचन डाइजेशन बहुत धीमा होता है और ये शौच के लिए सप्ताह में केवल एक बार ही नीचे उतरते हैं। हैरान करने वाली बात यह है कि जमीन पर धीमे होने के बावजूद स्लॉथ पानी में उत्कृष्ट तैराक होते हैं। क्या आप जानते हैं कि स्लॉथ की कितनी मुख्य प्रजातियां होती हैं या उन्हें जंगल में किन खतरों का सामना करना पड़ता है?